नमस्ते दोस्तों। ठंड जुकाम खांसी या नींद नहीं आ रही? मुल्तानी बारशाशा ले आया है पावरफुल हर्बल फॉर्मूला, बरसों से भरोसेमंद इलाज। इसके अंदर हैं नेचुरल हर्ब्स जैसे फिलफिल स्याह, ज़ाफ़रान, सुम्बुल-उत-तीब और अफ्यून, जो कोल्ड, कफ, शरीर की कमजोरी और स्लीपलेसनेस में मदद करते हैं। बरशाशा कोल्ड, जुकाम, नज़ला, सांस की प्रॉब्लम और नर्व वीकनेस के लिए एक ट्रस्टेड यूनानी मिक्स है। मूड अपलिफ्ट करे, इम्यूनिटी बूस्ट करे और ब्रेथ को इजी बनाए। कैसे लें? सिर्फ 1 से 3 ग्राम दिन में 1 या 2 बार पानी या चाय के साथ, सिर्फ डॉक्टर की सलाह पर। घर बैठे ऑर्डर करें। मुल्तानी बरशा अब आयुष फार्मेसी पर उपलब्ध है।